नमस्कार सखी लोगन, आप सब लोगन का हमारे भोजपुरी सखी चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। आज हम आप लोग के साथ सर्दी जुकाम खांसी के लिए काढ़ा बनावे का विधि शेयर करे जाते हैं। अक्सर हम लोग के सर्दी जुकाम खांसी हो जाला और बहुत दवाई कैले के बाद भी ना ठीक होला, तो एक काढ़ा के बना के पी लें, आपकी बहुत आराम मिली। तो काढ़ा बनावे के लिए सबसे पहले यहाँ पर तुलसी का पत्ता है और 1 चम्मच है अजवाइन और 1 इंच है अदरक का टुकड़ा और 7 से 8 काली मिर्च है और 2-3 लवंग है। और यहाँ पर हम 1 गिलास पानी ले लें, इसी से 2 गिलास पानी का इस्तेमाल करेंगे। तो सबसे पहले हम वो अदरक मिर्च और लवंग के इनमें कूट ले, बढ़िया से महीन कूट लेवे के है। एकदम देखिए महीन कूट गए। अब इनमें थोड़ा पानी डाल के और जिनमें हम लोग के काढ़ा बनावे के जोने बर्तन में उसी में पलट देवे के है। अब इनमें हम अजवाइन भी डाल देते हैं। ये अजवाइन डाले से यदि आपके बुखार का असर है तो वो भी कम करे ले। और इनमें अब हम 2 गिलास पानी डाल देते हैं। और यहाँ पर हम काढ़ा बनाने के लिए गुड़ का इस्तेमाल कर ले हैं। तो ये गुड़ जो है ये बहुत फ़ायदा करला। यदि आपके गले में खराश वगैरह है तो ये बहुत जल्दी से अच्छा कर दे। और ये सबके डाल के बढ़िया से मिला लेवे के है। और गैस के एकदम धीमी आंच पर खोल लेवे के है और इसी धीमी आंच पर काढ़ा के रख देवे के धीरे धीरे होखे के लिए। तो ये काढ़ा आराम से रख दें। एके बने में आधा घंटा का समय लग जाए, आधा से पौना घंटा का समय। ये जितना धीरे धीरे होई उतना इनमें जौन सब सामग्री डालल है ओकर रस काढ़ा में निकल के आई। तो यहाँ पर जब 10 मिनट के करीब हो जाए तो आँच की थोड़ा एक बार बढ़ा दें ताकि पूरा सामग्री जितना डालल है एक बार उबल जाए और फिर आँच के कम कर दें। यहाँ पर देखिए हम अब आँच की बढ़ा देले हैं। और देखें कैसे सब सामग्री काढ़ा के अंदर अब डूब जाती है। तो इसी तरह से एक बार आंच के तेज करके फिर आंच की एकदम धीमी करके छोड़ दें और धीमी आंच पर भी 10 से 15 मिनट तक ये काढ़ा के होके दें। ये काढ़ा के तब तक पकावे के है जब तक 2 गिलास पानी आपका 1 गिलास न हो जाए। और ये देखें लगभग आधा घंटा हो गला और ये हमारा काढ़ा 2 गिलास से 1 गिलास के करीब हो गला। तब एक गैस हम बंद कर देते हैं और काढ़ा के ठंडा होके देते हैं। और जब काढ़ा हल्का गर्म रह जाए तब वह एक काढ़ा के छान लें और एक काढ़ा के हल्का गर्म रहे तब वह पी लें। और एक साथ विशेष ही ध्यान देवे कि कुछ ठंडा चीज़ का सेवन न करें, नहीं तो आप पियब काढ़ा और खाई ठंडा चीज़ तो ओकर कोनो फायदा ना हुई। तो आशा है कि आप लोगन का भोजपुरी में काढ़ा बनावे की विधि पसंद आई हुई। और यदि काढ़ा बनावे की विधि पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो के लाइक करें, चैनल के सब्सक्राइब करें। और मिलत हैं फिर अगली रेसिपी के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।